देखो ये बात तो तय है कि ना किसी दिन मैं रहूंगा ना किसी दिन तुम, लेकिन फर्क इतना होगा कि तुम्हारी हिस्ट्री कुछ और होगी और मेरी हिस्ट्री कुछ और। किसी का नाम उसके मरने के साथ ही मिट्टी में दब जाएगा और किसी का नाम हिस्ट्री में भी हजारों लाखों साल तक जिंदा रहेगा। देखो ये है द लॉज ऑफ ह्यूमन नेचर का लास्ट लॉ। अभी के टाइम पे डिस्ट्रैक्शन बहुत ज्यादा बढ़ चुका है और लोग अपने टाइम को इस तरह वेस्ट कर रहे हैं जैसे उनको 24 की जगह 48 घंटे मिले हो। देखो तुम्हें अभी तो हैप्पी और कंफर्टेबल फील हो रहा हो, लेकिन आज से 5-6 साल बाद यही चीज तुम्हारे लाइफ का सबसे बड़ा रिग्रेट बन जाएगा। इसलिए एंजॉय करने के चक्कर में ये मत भूल जाना कि तुम्हें अभी अपने गोल को भी अचीव करना है। और इसके साथ द लॉज ऑफ ह्यूमन नेचर बुक भी पूरी खत्म होती है। और कल से जिस बुक पे वीडियो आने वाली है उस बुक का नाम है, पिन कमेंट में देख लो। और हाँ, फॉलो करना मत भूलना।